दिस इज कॉल्ड एडवेंचर ब्रो। ये देख लो पैंगोंग की रास्ता, फुल ऑफ रोडिंग है ये तो फुल। ऐसा सस्पेंशन है ना इस बाइक का यार, लिटरली पता ही नहीं चल रहा मेरे को। जन्नत है यार, जन्नत। कब ये वहां भी जाके आए हो? लखनऊ कौन सी है वो उंगलियां दिखते हैं जो नहीं जाओगे आप? किधर भी जा गए थे आप? किधर आगे इससे आगे नहीं, इधर से आगे नहीं गए, यहीं तक उधर तक ही गए बस, इधर ही बस, इससे आगे नहीं। यहाँ पे डबल बोले मोटे जो बड़ा कल मौसम बड़ा खराब, अच्छा पूरा धूल मिट्टी बड़ी सी। तो ये देखो को ये दही मक्खन कुछ। भैया फर्स्ट टाइम आए यहाँ पे? मैं फर्स्ट टाइम आया हूँ, ये सेकंड टाइम आया, वो फर्स्ट टाइम आया। चाय दे दो, कॉफी दे दो आप चाहे चाय पूरी आपने तीन चाय बोल दी। ओके। ओके जी, थैंक यू। ओके पाजी। हाँ ये रहा, ये मेरे पीछे लिखा। स्टिकर नहीं लगाया क्या? स्टिकर लगाओ ना यार। स्टिकर भैया बोल रहे हैं स्टिकर लगाओ। हमारा लोग ऊपर लगा दो। कहाँ है? ये रहा। वाह, ये पीयूष का, ये मेरा। ओके ब्रो, आज की अपनी डेस्टिनेशन है पैंगोंग लेक। आज सबसे लंबी राइड होगी। एंड हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो अभी पुश करना, 1 सेकेंड। और रात को ना यहाँ पे ये 10,000 फीट पे है, ठंड कम थी ले के कंपेरिजन में, लेकिन आज पैंगोंग में होगी। ओहो, ये कर लिया साफ। ओह, कल लड़के का बैग मिल गया, अमेजिंग, मज़ा आ गया। आज की राइड लंबी है तो हम एग्जैक्ट 9 बजे निकल चुके हैं। रात को टाइम सो गए थे। लद्दाख में आके छाया ढूंढ रहे हैं। हाँ, लद्दाख में आके छाया ढूंढ रहे हैं हम। चलो चलो कैप्टन साहब, यो जी, आज की जर्नी शुरू करते हैं लेके प्रभु का नाम। अभी देखना आप धूल मिट्टी आप। अभी हवा नहीं चल रही, अच्छी बात है। कल हवा चल रही थी तो डबल धूल मिट्टी थी। ये देखो, ये है ऑफ रोडिंग नहीं है, बस ये पत्थर पत्थर से हैं, लेकिन तो डर लगा रहता ना, कई बार कोई शार्प पत्थर हो तो लग जाए, टायर फट जाए, पंचर हो जाए, सब पंगा होता है। एंड लुक एट द नुब्रा वैली, ओह माय गुडनेस। ये देखो, काफी दूर तक ऐसी ही रोड है। बस यही रोड खराब है, मतलब बिल्कुल पास आके ही रोड खराब है। खराब क्या, ये नहीं बना रहे हैं। तो बोल रहे थे भैया कि भाई नेक्स्ट ईयर तक आपको बिल्कुल नई रोड मिलेगी। बाकी सही बताऊं, नुब्रा वैली में बार बार आने का फ़ायदा नहीं है। अगर कोई कभी नहीं आया तो एक बार आओ, दैट्स इट। बस यही है, डेजर्ट है प्रॉपर, और कुछ नहीं है इधर। ऐसा सस्पेंशन है ना इस बाइक का यार, लिटरली पता ही नहीं चल रहा मेरे को। बस पत्थरों की आवाज़ आ रही है, मेरे को कुछ फील नहीं हो रहा कि भाई मैं ऑफ रोडिंग कर रहा हूँ। 50-60 की स्पीड में ईजिली कैच कर रहा हूँ। बस मेरे को एक ही डर है टायर्स का, कोई नुकीला पत्थर ना आ जाए, टायर ना फट जाए, बस। बाकी मेरे को कोई टेंशन नहीं है। खड्डे लग रहे हैं या बाइक उछल रही है, ये है वो है, अमेजिंग अमेजिंग सस्पेंशन, मज़ेदार व्यू। ओए होए होए, क्या मज़े आ रहे हैं यार इस ट्रिप पे। मेरे मज़े डबल करे हैं उन दोनों ने, पीयूष ने और साई ने। अभी मैं भगा रखी है ऑफ रोडिंग में, वो दोनों पीछे हैं। और भैया बोल रहे थे होटल वाले कि 100 किलोमीटर तक ऑफ रोडिंग है।
अब 100 किलोमीटर तक ऑफ रोडिंग होगी तो पता नहीं कैसी होगी, ज़्यादा होगी कम होगी, डोंट नो, देखते हैं रास्ते में। अब ये पैच ख़त्म होने के बाद तो अच्छी रोड है ही। अपनी बाइक देखो कितनी चल गई है, 9999। अभी देखना अभी हो जाएगी 10,000 चला दी यार मैंने। और ये फाइनली 10,000 किलोमीटर, वाह अमेजिंग, बधाई हो 10,000 किलोमीटर कर दिए, वो भी 3-4 महीने में, कमाल है यार। और अभी ना हमें वापस जाना है जहाँ से हम कल आए थे, फिर वहाँ से एक रास्ता निकलता है पैंगोंग का। कल मैंने देखा था, लिखा हुआ था। सैड न्यूज़, आगे रास्ता बंद है। अब आई डोंट नो कहाँ से कहाँ जाना है। पैंगोंग का जो ये रास्ता था ये तो बंद है। पता करते हैं अभी। आई थिंक दोबारा से खारदुंगला जाना पड़ेगा। अरे यार शिट मैन। पता नहीं आज पैंगोंग पहुंच पाएंगे कि नहीं पहुंच पाएंगे। तो अभी अब इस रोड से आए थे तो इधर लिखा हुआ है आगे पैंगोंग, तो इधर से जाना है। आई थिंक ये छोटा है, वो ऊपर घूम के आना पड़ता। बहुत सारे बाइकर्स थे हमारे साथ, वो आई थिंक सीधा ही निकल गए, वो खारदुंगला होके जाएंगे। और हमने सोचा थोड़ा पीछे चलते हैं, तो पीछे चल के आर्मी वालों से पूछा तो बोला यहाँ से रास्ता है। अब हम ये नदी क्रॉस करके फिर उस तरफ निकल जाएंगे। मैं ज़्यादा नहीं फ़र्क पड़ा, 15 मिनट का फ़र्क पड़ा होगा, आई थिंक 15-20 मिनट का। बस मिल गया यार। हम मेरे को तो ये हो गया था कि अब दोबारा से खारदुंगला होकर ले जाना पड़ेगा। वो बहुत हेक्टिक हो जाता, ले फिर तो पहुँचा ही नहीं जाता हवाज में, ले ही रुकना पड़ता। अब हम लेंगे ऑफ रोडिंग के मजे। अमेजिंग, क्या ही व्यू है। नदी के साथ साथ जाना अपने को। और बाइक चल रही है मक्खन की तरह। ये है वो पुल, मेरे को दिख रहा था ऊपर से, मुझे लगा फिर आर्मी का पुल है, आर्मी वाले यूज़ करते हैं। तो कुछ ज़्यादा छोटा नहीं है, पूरी गाड़ी आ जी। ओए होए होए होए, अमेजिंग ब्रो। वाह, ये देख लो पैंगोंग की रास्ता, फुल ऑफ रोडिंग है ये तो, फुल। बस ये शुक्र है कि सूखा है, गीला नहीं है। गीला होता तो प्रॉब्लम थी ना, ग्रिप नहीं बनती गीले में। सूखे में सही है। अभी जाम किस चीज़ का लगा है यार, आज तो लेट पे लेट होता जा रहा है भाई साहब काम। ओहो, आज तो अल्टीमेट ऑफ रोडिंग होने वाली है ब्रो। ओ दिस इज सैंड। यहाँ देख के चलना अपने को। ओह अच्छा, ये गाड़ी फंस गई। ज़्यादा पंगे लोगे ब्रो तो फंसेगा ही ना, रेत है ना प्रॉपर। ओ तेरी, कहाँ फंसा दी इसने तो भाई साहब, ये नहीं निकलती आजाद में। ओए होए, एडवेंचर ब्रो, दिस इज कॉल्ड एडवेंचर ब्रो। This is called adventure bro. This is called adventure. Oh my goodness. Oh मेरे बाशिंदे कहाँ हैं? Where are they? अच्छा कोई और गिर गया। सब लोग खुश हो रहे हैं, कुछ तो होंगे ही ब्रो। थोड़ा ट्रिकी पैच है ना, तो खुश तो होना बनता है। हमें जाने
हमें जाने दो भैया, हमारे कोई आगे ना आ जाना बस, कहीं भीड़ के। इजी इजी इजी, पहला गेयर लगाने का और इजी इजी थ्रोटल देने का। अब यही ऑफ रोडिंग चलेगी 100 किलोमीटर लिटरली। पैंगोंग जाना है यार, मजाक थोड़ी है पैंगोंग जाना। इसलिए कहते हैं 4x4 व्हीकल लेके आओ, 4x2 में तो भाई साहब स्ट्रगल ही स्ट्रगल है। एक बार फंसी नहीं और आपके पसीने छूटे नहीं। साईं पता क्या करता है, थोड़ी सी भी ऑफ रोडिंग आती है भाई साहब खड़ा हो जाता है लड़का। ओह माय गुडनेस, अमेजिंग। ओ तेरी कौन जन्नत में आ गए भाई साहब। ओ भाई साहब, ये तो मनाली काजा वाला रोड जैसा लग रहा है मेरे को। अब ये एक रास्ता बन रहा है, पता नहीं बन रहा है या बना हुआ ठीक हो रहा है, आई डोंट नो। लेकिन आप ये पैंगोंग का रास्ता देखो यार, लिटरली वही रास्ता है, वैसा वैसा काजा, मनाली काजा वाला वैसा वैसा है सेम। लेकिन वो थोड़ा आई थिंक ज़्यादा टफ है। रेत रेत रेत। अभी पता क्या है, हम कम इसलिए रुक रहे हैं फ़ोटो खींचने ले, क्योंकि ना हमें कैमल राइड करनी है और वो 6 बजे तक ही होती है आई थिंक। तो इसलिए इन रोड्स पे कम से कम रुकें और चलते रहें। तेज़ जाने की ज़रूरत नहीं है, बेशक से स्लो चलो लेकिन कंटिन्यू चलो, क्योंकि रोड बहुत गंदी है भाई। वो जो सही रोड थी वो भी बस 2-3 किलोमीटर की थी, बाकी सब टूटी रोड है। 100 किलोमीटर तक बताया है टूटी रोड है। और ये देखो टूटी रोड पे भी अपनी बाइक 50 पे इजीली चल रही है। मेरे को इतना स्ट्रेस नहीं फील हो रहा, इजीली इंजॉय द पैंगोंग लेक। ये देखो खाली बाइक कैसे चलती है, रेंट वाली। सांप बना दी, सांप बन रही। और ये अच्छी रोड आती हुई, और हमारी स्पीड देखो, साई भी पीछे पीछे आ ही रहा है। माय गॉड, सबसे आगे हम। रुकने का नहीं, चलते रहने का। ये वाला पहाड़ देखो यार, ओए ओए, समझ में नहीं आ रहा कलर क्या है, क्या कलर बताऊँ मैं आपको। ब्राउन सा लग रहा है, डार्क ब्राउन, ब्लैक, चॉकलेट कलर का। और काफ़ी हाइट पे आ गए हम। ओ तेरी पैंगोंग लेक ले तो आज इतने नज़ारे दिखा दिए ना भाई साहब, क्या क्या दिखा दिया पैंगोंग ने। और अभी तो आने वाली है बस, आई थिंक 2 घंटे और लगेंगे हमें। और बहुत बढ़िया स्पीड से आ रहे हैं, हम रुके ही नहीं भाई साहब। बस अभी रुके थे कॉफ़ी पीने के लिए, थोड़ा सा रेस्ट किया था, 10 मिनट रुके, ज़्यादा देर नहीं रुके। अभी एक पेट्रोल पंप आएगा, लास्ट पेट्रोल पंप, वहाँ से पेट्रोल डलवाना है। उसके बाद कोई पेट्रोल पंप नहीं है ले तक। हालांकि हमारे पास पेट्रोल है ऑलमोस्ट 10 लीटर है, 10-12 लीटर। मेरा तो फुल ही दिखा रहा है अभी तक, देखते हैं कितना डलेगा। फुल तो नहीं होगा, डलवाना तो पड़ेगा ही।
ये आ गया प्रॉपर सैंड ड्यून्स। ओह माय गॉड, क्या जगह है यार, मेरे को समझ में नहीं आ रहा इतना सुंदर कैसे कुछ हो सकता है। देखना पहाड़ों में रेत, अमेजिंग। लास्ट पेट्रोल पंप है, वहाँ से ऑलमोस्ट 40 किलोमीटर है पैंगोंग, और वहाँ से लेके पैंगोंग तक आप रोड देखो, ओए हो रोड देखो, और ये नज़ारे देखो, अल्टीमेट। ओए होए होए, क्या ही नज़ारे हैं। ये देखो ब्रो, ये ढूंढ रहा था मैं। अरे कहाँ गया, पड़ गया क्या अपने सुरंग में? देखा कहाँ गया यार, शिट। आजा, आई डोंट नो, इसका नाम नहीं पता मेरे को, नाम नहीं पता, लेकिन ये यहीं पे मिलता है। नहीं, लेपर्ड नहीं है। ये मैं देखता हूँ यहाँ मिल जाता है तो मेरे को। कहाँ गया ब्रो, पता नहीं कहाँ घुस गया। अभी पैंगोंग लेक की झलक दिखी तो कैमरा ऑन करना चाहा तो कैमरा ऑन ही नहीं हुआ, हैंग हुआ पड़ा था। वो देखो भाई साहब, कितनी सुंदर लग रही है यार। ओह माय गुडनेस, शुक्र है मैंने देख लिया। चलो, अमेजिंग ब्यूटी। मैं देखा कैमरा ऑन ही नहीं हो रहा। चलो, वो है यार पैंगोंग लेक। जन्नत है यार, जन्नत। कितना ही सुंदर है, कितना क्लीन, बिल्कुल क्लीन, पानी क्लीन, पहाड़, वेदर एक नंबर, सब कुछ परफेक्ट। ओए ओए, किसने ही ढूंढी होगी भाई साहब ये लेक। कितना सुंदर है यार, कितनी सुंदर जगह है। तो ये कुछ है हमारा रूम, जिसका रेंट है 3200। ये है ऐसा, ये एक्स्ट्रा बेड है, और यहाँ से ये दिख रही है लेक। ये सबसे अच्छा व्यू का पॉइंट है, मतलब यहाँ पे इसको बोलते हैं शूटिंग पॉइंट। तो बस इस व्लॉग को यहीं पे ख़त्म करते हैं। अब आप नीचे जाऊँगा, सब कुछ दिखाऊँगा आपको, वो आपको नेक्स्ट व्लॉग में दिखाऊँगा। तो बाय बाय, टाटा, टेक केयर।